एक हिंदू लड़की एक मुस्लिम का किरदार निभा सकती है, एक बंगाली लड़की एक सिख लड़की का किरदार निभा सकती है, एक इंडियन लड़की एक फॉरेनर लड़की का किरदार निभा सकती है, अलाउड है, इट्स कॉल्ड क्रिएटिव लिबर्टी इन सिनेमा। एंड जो मेरा कैरेक्टर चाहेगा मैं वो करूंगी। मैंने एक फिल्म किया जहाँ पे मैं एक ट्रांसजेंडर रोल मैंने निभाया था, तो आई थिंक जो भी रोल मुझे ऑफर किया जाएगा उसके हिसाब से, आई डोंट चूज द रोल डिमार्केटिंग थिंग्स फ्रॉम कि ये रिलीजन में ये है या ये लड़की का ये है। अगर मुझे लगेगा कि मैं वो किरदार के लिए मैं जस्टिस निभा सकती हूँ तो मैं वो जरूर चुनती हूँ। बहुत अच्छा लगा, बहुत खुशी हुई दैट आई कुड बी द फेस ऑफ सो मेनी स्टोरीज, कि मैं इतना अवेयरनेस मेरी उससे मैं लेके आ सकती हूँ ऑडियंस के लिए। एक एक्टर एक मीडियम है कि जो डायरेक्टर चाहते हैं और जो स्क्रिप्ट लिखा जाता है, मैं आपके सामने अपने इमोशंस के थ्रू लेके आ सकती हूँ एंड होपफुली मैं टच कर सकती हूँ कुछ दिनों को। एंड क्योंकि पूरा नेशन आज हमारे साथ खड़ा है, आई नो कि हम लोग ने बहुत सारे लोगों के दिल में जगह बनाई, तो इट मेक्स मी फील वेरी वेरी हैप्पी एज अ गर्ल ऑल्सो, क्योंकि मैंने इन लड़कियों की रियल लाइफ कहानी भी सुनी। और अगर आप यूट्यूब पे भी जाओ अभी, सब पूरा ये जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हम लोग ने किया, जो रेप विक्टिम्स थे, इन्होंने सब अपनी स्टोरीज बताई है। तो ये जो हम लोग नंबर्स ऐसे जैसे ऑक्शन करते हैं ना, एक पॉट को स्टेज पे रख के लोग ऑक्शन करते हैं और लोग बोलते हैं इतना 32,000, 32,001, 32,002, तो वो अगर आप थोड़ा सा साइड में रख के इन लड़कियों की एक्चुअल स्टोरीज सुने तो आई थिंक उनके लिए बहुत रिस्पेक्टफुल होगा। फॉर द थिंग्स दे गॉन थ्रू उतना तो हम लोग कर सकते हैं। Thousand women, it's only a story of three women, and you have no document proving that it's story on based on 32,000 women converted to Islam. I mean, like a Genesis. No. Just. I mean, after this, that who? Yeah. Now, for this, I consider you. After that, I have Hotasha channel. After a Chief Justice of India, कल के एक टा निर्देश दिए थे, ये दुटो डिस्क्लेमर पॉइंट ऐड करते स्टोरी के साथ स्टोरी फिक्स एनालाइज लगाना डर टेस्टिमोनियल दिए छि सेंसर बोर्डের কাছে আমরা 200 পাতা প্রুফ দিয়েছি আমাদের যেই যেই ইনফরমেশন গুলো ফিল্মে আছে বিকজ ফ্রম ডে ওয়ান আই সেড আগে পিছে কি থাকবে আমি জানি না কিন্তু ফিল্মের মধ্যে যে 2 ঘন্টা 18 মিনিটের ফিল্ম হচ্ছে এই ব্যাপারটাকে অস্বীকার করছেন না তো সেটা করছেন যেটা যে নাম্বার নিয়ে তো জয় সাবজেক্টটাকে যদি আপনারা মানে আমার ধারণা দিদির ওনার পাশে দাঁড়ানো উচিত আফগানিস্তানের জেলে বসে আছে কোন কোশ্চেন নেই তার সততা নিয়ে এটা সত্যি ঘটনা গীতাঞ্জলি মেনন মেয়েটি যে সুইসাইড করেছে কি অবস্থায় সুইসাইড করেছে সেই নিয়ে কোনো কোশ্চেন নেই নিমা ম্যাথিউ যে মেয়েটি বারবার জ্ঞান রেপ হয়েছে সেই তার সত্যিটা নিয়ে নেই তাহলে কোশ্চেনটা কোথায় ওই 32,000 না ফিকশন করা হচ্ছে মানে আমি সেটাই আমি আগেই বললাম আমি আগেই বললাম যে ছবিটার প্রথম ফ্রেম থেকে লাস্ট ফ্রেম অবধি না ভারতীয় সেন্সর বোর্ড না অনারেবল সুপ্রিম কোর্ট না কেরালা হাইকোর্ট না তামিলনাড়ু হাইকোর্ট প্রায় গোটা 20 পিটিশন আমার ছবিটাকে কখনো ডিসক্রেডিট করেনি তার আগে কি লাগানো হবে পেছনে কি লাগানো হবে ওটা আমার প্রোডিউসারের যে রেসপন্সিবিলিটি ফিল্ম হ্যাজ নট বিন টাচ ফিল্ম হ্যাজ বিন অ্যাপ্রুভড Wait
digging through Shalini Krishna's tailor actually. So did he bring on sleepless nights or nightmare to you? आपसे दो क्वेश्चन है, एक क्वेश्चन सुप्रीम कोर्ट ने जो लीगल डिस्क्लेमर लगाने के लिए बोला है वो आप कब लगा रहे हैं और उसके बाद कब री रिलीज का प्लान है, एक नंबर। दो नंबर, अपने और सुदीप्त दा ने जो बार बार আপনারা সুপ্রিম কোর্টে কালকে অ্যাডমিট করেছেন আপনাদের লয়ার যে ইটস নট আ স্টোরি অফ 32,000 ইটস অনলি আ ফিকশনাল স্টোরি অফ ফ্রি উইমেন অনলি না সমস্ত প্রশ্নের উত্তর দিয়েই যাব। তো যে প্রশ্নটা আপনারা জিজ্ঞাসা করেছিলেন আমার মনে হয় আমার প্রডিউসারের কাছ থেকেও আপনাদের শোনা উচিত এবং আদার কাছ থেকেও শোনা উচিত যে যেই আশা নিয়ে যেই খুশি নিয়ে উনি রিচ কলকাতা এয়ারপোর্ট কামিং হিয়ার উই রিয়েলাইজ দ্যাট উই নিড টু অ্যাড লিড অ্যাক্ট্রেস হ্যাজ এ রিঅ্যাকশন। আমার মনে হয় আমার প্রোডিউসার এই কথাটা আপনাদের সামনে বলবে, তারপরে আমি বলছি। বিপুল স্যার ক্যান ইউ হিয়ার মি? पहली बात तो कि फिल्म का तो आज भी रिलीज हो सकती है एंड अकॉर्डिंग टू द सुप्रीम कोर्ट कल शाम को 5 बजे से पहले वी हैव टू मेक श्योर दैट द न्यू डिस्क्लेमर इज डिस्प्लेड। वी आर वर्किंग रिलेंटलेसली डे एंड नाइट ऑन दैट एंड वी विल एंश्योर दैट इज वन ऑफ द रीजन व्हाई आई कुड नॉट कम टुडे टू ऑर्गेनाइज बिकॉज़ आई हैव टू अबाइड बाय द सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर एंड वी विल फॉलो द ऑर्डर इन लेटर एंड स्पेड। Now coming to your second question about Venkatesh Balu, it's a terrible tragedy and our hearts melt for them and 100% somebody should make a film on that subject also. There is no question about that. We are not against Muslim. What your question points is that why are we not taking up a cause which is of a Muslim lady? We have just made this one film and we invite every other person to get up and make films. If somebody makes a film with Birkis Banu, we will support that film also. अगर हम लोगों ने कोई इस फिल्म को देखे हैं, इस फिल्म में मैंने 11 बार आईसीस का नाम लिया। हमने बारीकी से टेरर नेटवर्क कैसे काम करते हैं उसके बारे में बात की। ये जो वीडियो आपने देखा, एक छोटा सा 26 लड़कियों की एक ग्रुप आए थे हमारे साथ इंटरेक्ट करने के लिए बॉम्बे में। इन लोगों ने बारीकी से बताया कि कैसे इनकी इंडॉक्ट्रिनेशन हुआ, कैसे ये प्रोसेस चलता है। ये सिर्फ मुझे डिफीट करके, मुझे डिस्क्रेडिट करके, मेरी फिल्म को डिस्क्रेडिट करके ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होगा। इन लड़कियों की जवाब
आज तक नहीं मिली। ये लड़कियां जो आई थी केरल से बॉम्बे में परसों, इन लड़कियों की जवाब नहीं मिली। मुझे डिस्क्रेडिट करके 3 या 32 या 50 या 6 हजार 7 हजार 10 हजार, ये इंपॉर्टेंट नहीं है। इंपॉर्टेंट है जो है वो है इशू। उस इशू को अगर आप लोग ये फिल्म देखते तो इस इशू के बारे में हम बात करते और ये बात करते कि ये लड़कियों के साथ जो हुई है और जो होने जा रहे हैं। हाँ, ये फिल्म 32,000 कैरेक्टर को हम फिल्म में नहीं ला सकते। एक फिल्म 32,000 लोग एक्टर से नहीं बनता है। 32,000 की कहानी या 50,000 की कहानी से कुछ सैंपल कहानी उठाए जाते हैं। सर, ये सच्चाई भी तो नहीं है 32,000 की। नहीं, ये हो सकता है 31,942 है, हो सकता है 47,740 है। अगर इस देश की एक बेटी गलती होती है ना, सर छूट जाना चाहिए। तो इसलिए नंबर इम्पोर्टेंट नहीं है। हमने जो लड़की बोली ना, वो है रियल विक्टिम, उसने बोल के गई 32,000 से बहुत ज्यादा है। हमने फिल्म में 32,000 नहीं बोली, हमारे फिल्म में कहीं पे 32,000 श्रद्धा है नहीं। हमने আমি যতগুলো ইন্টারভিউ দিয়েছি না, বা আমার প্রোডিউসার যতগুলো বম্বে থেকে লাস্ট 10 দিন ধরে ইন্টারভিউ দিয়েছে, আমরা বারবার রিকোয়েস্ট করেছি মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর কাছে যে আপনি একবার ফিল্মটা দেখুন। এটি আমরা ছবিতে এতগুলো মেয়ের হাজার হাজার মেয়ের গল্প বলেছি, একবার ফিল্মটা দেখুন। যদি ফিল্ম দেখে মনে হয় যে মেয়েগুলো মিথ্যে কথা বলছে, যাদের টেস্টিমনি ফিল্মের শেষে দেওয়া হয়েছে তারা মিথ্যে কথা বলছে, আমি আপনার কাছে ক্ষমা চাইতে রাজি আছি। কিন্তু ছবিটা দেখে মন্তব্য করুন ছবিটার ব্যাপারে, এটাই আমার রিকোয়েস্ট ছিল। আমি পলিটিশিয়ান নই, তো আমি পলিটিক্সের ভাষায় কথা বলতে পারবো না। আমি শুধু এটুকু বলতে পারি যে আমরা একটা অনেস্ট ছবি বানিয়েছি, বছরের বছর বছর ধরে রিসার্চ করে এক একটা ডকুমেন্ট এক একটা করে আমরা করেছি। সেই জন্য মাননীয় সুপ্রিম কোর্ট যে রায় দিয়েছে, সেই রায়ে ছবি থেকে একটা ওয়ার্ড কাটা হয়। আপনি আচ্ছা প্রথমে আবার সেই জায়গায় চলে যাচ্ছে।